हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अस्मास पैशन में। तो फ्रेंड्स, चूँकि रमज़ान आ रहे हैं और हमें सहरी के लिए अच्छी अच्छी डिशेस चाहिए, तो चलिए बनाते हैं आलू मटर कीमा रमज़ान स्पेशल सहरी के लिए। तो इसमें मैंने 2 प्याज लिए हैं और ये मैं उसमें डाल रही हूँ 3 छोटे चम्मच धनिया, ज़ीरा लेंगे 3 छोटे चम्मच, और ये टमाटर लिए हैं मैंने 2 मीडियम साइज़ के हैं, ज़्यादा छोटे नहीं और ज़्यादा बड़े नहीं। 2 टमाटर काट कर इसी में डाल रही हूँ। देखिए मैंने कटिंग कर लिए हैं। और ये थोड़ा सा पुदीना मैंने यूज़ किया है इसमें। और फ्रेंड्स, अदरक लहसुन का पेस्ट जब मैंने डाला था तो शायद वीडियो बंद हो गया था, तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून गया है। तो चलिए एक पैन में हम पहले थोड़ा सा तेल गरम करते हैं और उसमें डालते हैं ज़ीरा, और उसमें हमारा ये जो मसाला हमने बनाया था इसका हमने सिर्फ 4 टेबलस्पून मसाला लिया है। बाकी जो बच गया था वो मैंने रख दिया है। मुझे इतना ही इनफ लगा, इसलिए मैंने इतना ही लिया। और उसमें मैंने 2 आलू के एक आलू के 4-4 पीस करके 2 आलू डाले हैं। हल्दी डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे अपने स्वाद अनुसार, गरम मसाला पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर भी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नमक ऐड करेंगे अपने स्वाद अनुसार। और ये पाव किलो कीमा है जिसे मैंने घर में ही अच्छी तरह से गोश्त को साफ़ करके घर में ही कीमा बनाया है, ये ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसे भी मिक्स करेंगे। लास्ट में हम डालेंगे वटाने। इसे मिक्स करके हम ढक कर रख देंगे ताकि हमारे जो हमने बटाटे और वटाने डाले हैं ये अच्छी तरह से गल जाए। इसमें हमने पानी बिल्कुल नहीं डाला है फ्रेंड्स, क्योंकि जो कीमे का पानी रिलीज़ होगा उसी में बटाटे और वटाने गल जाएंगे। तो हम इसे ढक देंगे और स्लो गैस पर ही मैंने इसे पकाया है। तकरीबन 10 से 12 मिनट इसे पकाने के लिए लगे हैं। तो देखिए वटाने भी गल गए हैं और हमारे आलू भी गल गए हैं। तो चलिए आइए इसे सर्व करते हैं। ये देखिए कितनी डिलीशियस डिश लग रही है। सहरी के लिए बहुत ही ख़ास डिश होती है।